के सारे पोर्ट है। देखते हैं अपन उसमें क्या क्या है। देखो ये SD कार्ड रीडर, ये बड़ा वाला कार्ड रीडर है, छोटा वाला कार्ड का रीडर, ये एक USB-C। हे हेलो पब्लिक, तो वेलकम और एक घटिया अनबॉक्सिंग वीडियो में। तो लास्ट टाइम हम लोगों ने क्या देखे थे, ये मैकबुक M1 की अनबॉक्सिंग ना। उस टाइम पे मैंने एक बात बोला था, ये सब बराबर से है, बट इसका एक दिक्कत ये है कि इसमें सिर्फ 2 ही पोर्ट है। ठीक है, अब तो होते तो बहुत पेन ड्राइव, आप इसमें भी एक में अगर चार्जर डाल दे तो रह गया एक। ठीक है, तो अब तो कुछ मिलते नहीं है, तो ये एक बहुत बड़ी दिक्कत है। तो इसके लिए मैंने ये क्या हब मंगवाया है, प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। ये मैंने मंगवाया है, ठीक है, जिसका नाम है USB-C HDMI मल्टीफंक्शनल अडाप्टर। ये 11 पोर्ट वाला है। ठीक है, तो दिखने में कुछ ऐसा है। ये तो एक आता है एक बड़े बड़े बॉक्स में, सेम तरीके से जैसे इसका ये आया था, सेम तरीके से ये भी आ गया। ठीक है, इसका नाम क्या है, इसका नाम है, आ गया नाम, हाँ, PI बॉक्स इंडिया। ये MRP 6000 लिखा हुआ है, बट इसका प्राइस 4000 के आसपास लगता है। ठीक है, PI बॉक्स इंडिया USB। बट वेट, ये क्या है नाम PI बॉक्स इंडिया बट मेड इन चाइना, क्या यार। तो जो भी है, यहाँ पर बहुत लंबा लिस्ट है कि क्या क्या है इसमें। एक है HDMI की कनेक्शन, फिर 2 USB 3 का, फिर एक USB 3 है, फिर USB-C का है एक फीमेल पोर्ट, USB-C का एक फीमेल पोर्ट दूसरा है। उसमें एक जो है ना वो चार्जर भी सपोर्ट करते हैं, ये वाले पे। ठीक है, आप फिर क्या है, USB-C मेल हो गया, फिर ये RJ45, फिर SD कार्ड, फिर VGA, और ये ऑडियो का जैक भी मिल जाता है। चलो देखते हैं पहले इसके अंदर है क्या। ये है, ऐसे ही बॉक्स आते हैं, ऊपर एक छोटा सा प्लास्टिक रहता है, वो हाथ से उठ गया ऑटोमेटिकली। ठीक है, तो ये बस चलो खोल लेते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें, एक कुछ नहीं है। ठीक है, ठीक है। अब ये मुझे बहुत अच्छा लगा, ये लोग एक कपड़ा दिया है। ठीक है, कपड़े का क्वालिटी वैसे अच्छा है। इनके ये चीज़ें कम साफ करने के लिए, मेरे मैकबुक ज़्यादा करने के लिए काम पे आएंगे। वैसे ये कुछ स्पॉन्सर कुछ नहीं है। ठीक है, वैसे कौन स्पॉन्सरशिप देगा अपने को। यहाँ पर एक छोटा सा ये है। ठीक है, मुझे ये पहले समझने में थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा था, भाई ये चीज़ें हैं क्या, अजीब सा दिखने वाला। फिर समझ में आ गया, अच्छा भाई ये है क्या, मेरे को अभी बताता है ये है क्या। ये मेरे एक चार्जर का हिस्सा है। ठीक है, मेरे दूसरे एक लैपटॉप, इसमें ये जो पार्ट है ना, ये पार्ट, ठीक है, वो हमें इस टाइप का चीज़ें बनाने में हेल्प करता है। ठीक है, ये ऐसे ही है। ठीक है, तो ये थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है, तो मैंने सोचा कि चलो जब उनको पता चल गया तो लगता है कि और भी कोई रहेगा जिसको मालूम नहीं होगा कि ये है क्या, एक वेट ना दे, तो चलो रख दिया अपने साथ। उसके बाद अब यहाँ पर क्या है, एक कागज़ का टुकड़ा, ये बस फैशन, और यहाँ पर अपना अच्छा चीज़ है। तो ये भी एल्यूमिनियम से बना हुआ है, स्ट्रॉन्ग है। ठीक है, ऐसे इन लोगों का लोगो डला हुआ है, या फिर क्या कुछ नहीं है, या फिर कुछ ऐसे रबर पैड्स वगैरह डला हुआ है। यहाँ पे सारे के सारे पोर्ट है। देखता है अपन इसमें क्या क्या है। देखो ये SD कार्ड रीडर, ये बड़ा वाला कार्ड रीडर है, छोटा वाला कार्ड का रीडर, ये एक USB-C, ये भी एक ये USB-C, ये USB 3, और एक USB 3, फिर ये इथरनेट केबल घुसाने की जगह, फिर HDMI पोर्ट, फिर एक ये ऑडियो जैक, VGA केबल, एक और एक थंडरबोल्ट है, ये भी USB-C है, बट ये चार्जिंग सपोर्ट करते, इतना मुझे मालूम है। तो मतलब अपने को क्या करना है, एक किस्सा चार्जर वो लैपटॉप पे डाल दिए, और यहाँ पर उसका चार्जर इधर डाल देंगे। ठीक है, तो हो जाएगा। तो चलो अपने एक बार डेमो देख भी लेते कि ये है क्या, काम भी करता भी है या नहीं, या रिफंड करना पड़ेगा, क्या दिखते हैं। चलो ये ढक्कन भी एक दे दिया, ऐसा दिखता है ये। ठीक है, तो चलो ये सब चीज़ों को तो साइड में डाल देते हैं। हाँ, और एक चीज़ ये भी ना स्ट्रॉन्ग है, जैसे ये इसका बक्सा जैसा है ना, सेम ये है, देखिए बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो दूसरा है तो फ्रिक्शन, ये चीज़ें जो है ना, इसको क्या करना है, इसके क्लिक ऊपर की साइड में कहीं पे भी, चलो मिडिल में ही डाल देते हैं, ऐसा करके चिपकाना है। चलो चिपक गया, देखे बन गया ना।
ये इसलिए है ये। अभी पहले इसको तो ऑन कर लेते हैं। देखिए पहले से ऑन हो जाते हैं, एकदम झट से तो ऑन हो जाते हैं। दिखता है क्या? हाँ दिख रहा है ना। ओके ऐसा है। अभी क्या करेंगे अपन, इसको लगाएंगे इधर, ठीक है। ये घुमा लिया, ये उल्टा हो गया, लोगों को इस साइड में रखना चाहिए था ना। जो भी है देखते हैं, मुझे लगता ही है ऐसा रखना तो नहीं, ऐसे ही रखा। चलो इसको इधर डाल दिया। चलो लग गया, इसको थोड़ा साइड में कर देते हैं, इसको इधर रख देते हैं। दिख रहा है ना? हाँ दिख रहा है। अब ये देखो, ये इसका चार्जर केबल है। अब कैसे दिखाऊं देखो, पहले दिख रहा है ना, ये तो चार्ज नहीं हो रहा है, ठीक है। अब मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ, देखते हैं रिजल्ट क्या होता है। हम देख रहे हैं ये चार्ज शुरू हो गया है, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, चार्ज शुरू हो गया। ये काम कैसे कर रहा है देखते हैं। देखो अब इसमें क्या हो गया, यहाँ पे मैं चार्जर को डाला, ये यहाँ से जाके फिर यहाँ से जाके यहाँ पे जाके चार्जिंग पे काम हो गया अपना, ठीक है। और इसके साथ साथ मेरे पास अब इतने सारे पोर्ट भी है, तो हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, जो मर्जी चीज़ें लगा सकते हैं इसमें, राइट। अपने को USB वाला सब चीज़ें भी मिल गया, ठीक है। तो इसका भी एक बार टेस्ट भी कर लेते हैं अपन। ओके गाइस, मैं थोड़ा टाइम ले लिया, ये कनेक्ट के चक्कर में थोड़ा टाइम लग गया। मैंने क्या किया देखो, मैंने एक बस अपना ये जो SSD है इसको इसके साथ लगा दिया, ये वाला केबल, और मैंने साथ ही साथ मैंने जो पुराना हार्ड डिस्क एक्सटर्नल वो भी लगा दिया इसके अंदर। और यहाँ पर देख सकते हैं अपन, ये दोनों आ गया है यहाँ पे, ठीक है, देख सकते हैं ना। देखता हूँ ये प्रॉपर एक्सेसिबल भी है या नहीं। तो हाँ दिख रहा है ना, देखो ये कमेंट दे रहा है, ओके, डायरेक्टली काम कर रहा है, मतलब जो भी है, मतलब काम कर रहा है, बढ़िया है। और क्या यही है। अभी तो फिलहाल इसको रिजेक्ट कर देते हैं, दोनों रिजेक्ट कर दिए। अब इसको भी खोल देते हैं, चार्जिंग भी दिखा दिया, चार्जिंग भी काम कर तो रहा है, ठीक है। अभी ये तो है अच्छा खासा वैसे, जो भी है। तो यही है, ये रहा वो 4000 के आसपास लगा। तो देखते हैं कब सारे के सारे पोर्ट प्रॉपर काम कर रहे हैं या नहीं। अगर नहीं करते तो रिफंड चला जाएगा। अब सारे के सारे पोर्ट तो मैंने अभी टेस्ट किए नहीं, मैं सिर्फ यहाँ पे चार्जिंग टेस्ट किया और यहाँ पे सिर्फ USB टेस्ट किया। ये टेस्ट करने में प्रॉब्लम होगा, मैं तो सिर्फ वाईफाई यूज़ करता हूँ। तो चलो ये सब टेस्ट भी कर लेते, करने के बाद जो है डिटेल सेक्शन में डाल देंगे कि कैसा है। बताना भाई लोग, ये घटिया वाला जो वीडियो अनबॉक्सिंग वीडियो बनाया कैसा लगा, ठीक है। तो इतना सही है, और क्या, बहुत देख लिए वीडियो। चलो अब पढ़ाई करने बैठ जाओ। चलो भाई लोग, बाय, टाटा।